हेलो शुभ जी, आपका फ़ोन बज रहा है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। शुभ जी, आपके चाहने वाले आपको बहुत देर से कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो शुभ जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कर लीजिए। पर्सनल बातें करनी है किसी को आपसे, अर्जेंट बातें करनी है। कृपया करके कॉल उठाइए और बात कीजिए। शुभ सी पर्सनल बात करना है, प्लीज़ पिक अप द कॉल।